हे गाइस, तो आज मैं आपको बताती हूँ कि जर्मनी में ट्रेन में कैसे चढ़ते हैं। Okay. तो बस आपको कुछ नहीं करना है, आपको वेट करना है कि ट्रेन आकर रुक जाए। और जैसे ही ट्रेन रुक जाती है आपको ट्रेन की तरफ बढ़ना है और जैसे ही दरवाज़ा खुलता है आपको अपना पैर ट्रेन में रखना है और ट्रेन में चढ़ जाना है।